तो हो जाएंगे, इतना डिफिकल्टी आएगी नहीं। चलो एक थोड़ा सा एक वेरिएशन और करते हैं इसका। क्वेश्चन लिखिए, क्वेश्चन नंबर 2। अब मेडिसिन फॉर कफ phenylephrine dose of has dose of 5 milligram, ठीक है। If a solution of this drug is labeled 20% W/V, then how many ml of it must be given? A medicine for cough is phenylephrine, has dose of 5 milligram, मतलब डोज है उसकी 5 मिलीग्राम। अगर उसका सोल्यूशन में लेबल कर रखा है 20% W/V, हाउ मेनी ml ऑफ इट मस्ट बी गिवन, कितने ml उसे देंगे? तो कैन यू ट्राई एंड सॉल्व दिस क्वेश्चन, कोशिश करो। बस मैं अभी चेक करता हूँ, वेट। ठीक है, देखो हाँ, तो देखो सबसे पहले वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज का फॉर्मूला गिवन है। हमें पता है वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज कितनी है, 20%। 20% इज इक्वल टू मास ऑफ सल्यूट। मास ऑफ सल्यूट कितना होगा, देखो हमें ड्रग देनी है कितनी, 5 मिलीग्राम। तो 5 मिलीग्राम सोल्यूशन दे रखा है इसका। इसका सोल्यूशन में जो भी चीज हो, सॉल्वेंट जो भी हो, हमें टोटल ड्रग जो हो गया वो सल्यूट हो गया। मतलब क्या है, जो हमारा दवाई होती है कफ की या कोल्ड की, तो अगर ये मेडिसिन में पूरा का पूरा ड्रग होती है, ये थोड़ा पानी में मिला होता होगा, पानी मिला होगा। तो ये जो सोल्यूशन बना, ये जो ड्रग है यहाँ पे,
ये ड्रग सोल्यूशन है। सोल्यूशन में दो चीजें क्या होती हैं, एक होता है सल्यूट और एक होता है सॉल्वेंट। अब हमें डोज दे रखी है सल्यूट की, है ना, तो डोज किसकी दे रखी है, सल्यूट की। तो कह रहा है इसे कि इसके अंदर मास ऑफ सल्यूट कितना है, 5 मिलीग्राम। ठीक है, और वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन हमें निकालनी है, क्योंकि उसने बोला कितना सोल्यूशन हमें देना है, कितने ml वॉल्यूम देने हैं, इंटू 100, राइट। तो ये फॉर्मूला अप्लाई करना समझ आया, यस और नो, समझ आया। तो इसके अंदर वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन आ जाएगी, वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन कितना आएगा, दैट विल बी 20 डिवाइड बाय 5 इज 4, और नीचे 100, वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन, सॉरी ये हो जाएगा, उल्टा आएगा ना, वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन विल बी 5 इंटू 100 डिवाइड बाय 20। ठीक है, दिस विल गिव अस 25, क्योंकि ये मिलीग्राम में था तो वॉल्यूम ml में आएगी, तो आंसर इज 25 ml। अगर वो ग्राम में होता तो नीचे वाला ग्राम पर, अच्छा अगर ग्राम में होता तो वो लीटर में आता। ठीक है ना, क्लियर है ये पॉइंट। तो इज दिस क्लियर, यस और नो, नमन और तनीषा। सर हाँ बोलो। सर ये जो हमारा वो था मास ऑफ सोल्यूट, तो मैंने mg देख के लगाया था, फिर मुझे इसका मतलब मीनिंग नहीं पता था, फिर मैंने बस mg देख के लगाया था ऊपर। mg उसमें मिलीग्राम होता है ना, हाँ तो सर, फिर वो बता दो कि वो आपने जो भी समझाया था कि डोज इतना होगा, तो वो वाला बता। मैं ये कह रहा था, अगर ऊपर मिलीग्राम होगा तो नीचे ml में आंसर होगा। मिलीग्राम और ml, ग्राम और लीटर, जो ऐसा यूनिट्स है उनको हम रखेंगे ना ग्राम, और नीचे हम रखेंगे लीटर। तो अगर ऊपर मिलीग्राम है तो नीचे नहीं ml आएगा, अगर ऊपर तुम इसे ग्राम में कन्वर्ट कर देते तो नीचे आंसर लीटर में आता। ये मैं कह रहा हूँ, क्लियर है ये? बाकी एक बार ऐसा यूनिट्स तुम रिवाइज कर लेना 11th की बुक से, वैसे अगर कोई और आएगी तो मैं उसको एक्सप्लेन करता रहूंगा। ठीक है, अब ये तो होगी परसेंटेजेस, परसेंटेज ही एक्सक्यूज मी फिर सर, कंसेंट्रेशन टर्म नहीं है, और भी हमारी कंसेंट्रेशन कंसंट्रेशन ग्राम पर मिलीलीटर में नहीं निकल सकती? ग्राम पर ml में निकल सकती है, पर परसेंटेज जो है यहाँ पे हम उसको परसेंट लिख रहे हैं ना, तो हम इसमें उनकी यूनिट्स को इग्नोर करते हैं कि परसेंटेज हैज नो यूनिट्स, वो ग्राम पर ml में डेंसिटी को हम रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, ओके सर। अच्छा यहाँ पर हमारा नेक्स्ट कंसंट्रेशन टर्म, नहीं फोर्थ कंसंट्रेशन टर्म, शायद हमने नाम भी बहुत बार सुना हुआ है इसका, दिस इज कंसंट्रेशन टर्म नोन एज मोलैरिटी। ठीक है, 11 में बहुत बार किया है, इसमें परेशान हमें, है ना, मोलैरिटी मोलालिटी, चैप्टर 1 में। किसको ये चैप्टर सबसे टफ लगते थे, मोलैरिटी मोलालिटी वाले, और ऑर्गेनिक वाले किसको टफ लगते थे, ऑर्गेनिक वाले ज्यादा, मतलब ये हो जाता था न्यूमेरिकल पार्ट। चलो ठीक है, तो मोलैरिटी मोलालिटी ये सारे टर्म्स को दोबारा करना है इस साल इस चैप्टर में, सोल्यूशन। ठीक है, तो ऐसे हम 11th की कंसेप्ट को छोड़ नहीं सकते, जैसे हम सपोज 6 7 8 9 में छोड़ देते, 9 में कुछ किया नहीं किया, बट 10th में उसका रिपीटेशन नहीं होता। ठीक है, तो पर यहाँ पे 11th वाला कंसेप्ट लगेगा 12th में, तो हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्टिंग से करें मोलैरिटी को भी। मोलैरिटी क्या होती है, देखो अगर मेरे पास एक सोल्यूशन है, ठीक है, एक सोल्यूशन है, और ये सोल्यूशन के अंदर सपोज मेरे पास कोई सोल्यूट एडेड है, ठीक है, तो इसके अंदर ये सोल्यूशन, सपोज ये सोल्यूशन है हमारा HCl, HCl के सोल्यूशन को मैं लिखूंगा HCl एक्वस या फिर HCl सोल्यूशन। इस HCl सोल्यूशन के अंदर पानी है, सॉल्वेंट हमारा, वाटर इज दी सॉल्वेंट, ठीक है ना, और HCl इज दी सल्यूट। HCl क्या है, सल्यूट है। तो अगर हम मोलैरिटी को डिफाइन करना चाहें, मोलैरिटी होती है HCl के कितने सल्यूट 1 लीटर सोल्यूशन में। मतलब क्या है कि देखो, अभी इससे पहले हमने कंसेंट्रेशन टर्म देखी थी, वो थी मास परसेंट, उसमें था कि कितना मास ऑफ सल्यूट कितने मास ऑफ सोल्यूशन में, राइट। यहाँ पे बस कंसेंट्रेशन टर्म है, ये भी कंसेंट्रेशन बता रही है जैसे मास परसेंट बताती थी, पर यहाँ पे जो लिंक होता है वो मास की बजाय मोल्स पे चला जाता है, और मोल्स किसके, सल्यूट के मोल्स पे चला जाता है। पहले हम मास ऑफ सल्यूट बाय मास ऑफ सोल्यूशन ले रहे थे, या मास ऑफ सल्यूट बाय वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन ले रहे थे। अब मास की जगह सल्यूट की हमें बस बात करनी है, जो हम केमिस्ट्री में यूजुअली बात करते हैं इन दी टर्म्स ऑफ मोल्स।
तो मुझे इसके अंदर इसका पहले तो फॉर्मूला याद करना है। तो इसका फॉर्मूला इज मोलैरिटी को डिफाइन किया जाता है इस चैप्टर में और इसे लिया जाता है सी से रिप्रेजेंट किया जाता है, और 11th में इसे एम से भी रिप्रेजेंट किया जाता था। तो सी या एम से रिप्रेजेंट करेंगे मोलैरिटी। मोलैरिटी इज द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सोल्यूट, किसके सोल्यूट, सोल्यूट ऑफ मोल्स ऑफ सोल्यूट बाय वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन। पर एक चीज यहाँ पे फिक्स रहती है, दैट इज वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन शुड बी इन लीटर्स। वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन ये 1 लीटर होनी चाहिए, ठीक है। इट कैन नॉट बी इन ml, इट कैन नॉट बी इन एनी अदर यूनिट, मीटर क्यूब एक्सेट्रा, इट शुड बी इन लीटर्स, ठीक है। तो अब इसको अगर मैं डिफाइन करना चाहूँ मोलैरिटी को, if I want to define molarity, molarity को डिफाइन करना चाह रहा हूँ, तो कहना है पुट वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन एज 1। अगर मैं वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन को 1 ले लूं, 1 लीटर, तो मोलैरिटी बिकम्स इक्वल टू द मोल्स ऑफ सोल्यूट। मोलैरिटी किसकी इक्वल बन जाती है, मोल्स के। तो आई कैन डिफाइन मोलैरिटी एज इट इज द मोल्स ऑफ सोल्यूट प्रेजेंट इन 1 लीटर ऑफ सोल्यूशन। मतलब अगर मैं सोल्यूशन की वॉल्यूम को 1 लीटर रखूं, इसको 1 रखूं, तो मोलैरिटी इज इक्वल टू द मोल्स दैट आर प्रेजेंट इन द 1 लीटर ऑफ सोल्यूशन। ये डेफिनेशन समझ में आई, यस और नो? सबको समझ आई? ठीक है। तो अब मोल्स का फॉर्मूला अगर कोई भूल गया है तो मोल्स का फॉर्मूला भी याद करा देता हूँ। मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है, गिवन मास डिवाइड बाय मोलर मास। ये हमारा मोल्स का फॉर्मूला, राइट। इसको यूज करके हम क्वेश्चन कर पाएंगे मोलैरिटी का। दे दो क्वेश्चन।